भाई यहाँ रखी है गाड़ी i10। इसमें क्या प्रॉब्लम हो रही थी, एसी चला रहे थे तो सिर्फ पंखा फ़ैन ऑन हो रहा था और कंप्रेसर ऑन नहीं हो रहा था। तो ये कंप्रेसर की तार है जी, ये जो तार कटी हुई है ये कंप्रेसर की तार है। तो इसमें ये मैंने दूसरी तार डाली है नई कंप्रेसर तक, और इसमें जो है ये तार शॉर्ट हो गई थी। ये इसकी रिले है, ये जो बीच वाली तार है ये। तो इसमें सब कुछ सही था, तो बस ये मैंने इसे जोड़ा और ये लगा दिया। तो अब इसकी वजह से क्या होता है जी, ये पूरी की पूरी वायरिंग नहीं डालनी पड़ती। मैकेनिक ये बोलते हैं कि जी ये वायरिंग नहीं डलेगी, और डलेगी भी बिना काटे। तो अगर ये हम ऐसे कर दें तो अब ये नया नहीं डलेगा, खर्चा बहुत सारा बच जाएगा। और अगर नई वायरिंग डालेंगे तो ये हज़ारों रुपए का आपको जो है आपके पैसे के बाद चूना लग जाएगा।